हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं जो कि है सैमसंग का लेटेस्ट डिवाइस S10 प्लस। तो सैमसंग ने अपनी S10 की सीरीज लॉन्च कर चुकी है। तो मेरे पास सैमसंग का S10 प्लस, इसके दो और आते हैं S10 और S10e। तो ये मेरे को प्रोडक्ट दिया है केसरी एंटरप्राइज के थ्रू आया मेरे पास ये प्रोडक्ट। मेरे को परी जी ने दिया है, जिनका नंबर मैं नीचे डाल दूंगा, जिनके थ्रू आप प्री ऑर्डर के लिए बुकिंग भी कर सकते हैं। तो ये बेसिकली हमारे बहुत बड़े डिस्ट्रीब्यूटर हैं अम्बाला के, लिखा भी हुआ इन्होंने कार्ड में अम्बाला वाले। तो इनके काफ़ी ऑफर चल रहे हैं अभी, जो कि सैमसंग की गैलेक्सी वॉच आती है वो 30,000 की अराउंड या 10,000 की दे रहे हैं। मोर देन 50% इन पर डिस्काउंट चल रहा है। और बाकी डिस्काउंट ये इतने सारे हैं, देख लो आप, पॉज करके आराम से देखो ये। तो चलिए इसके बाद हम ओपन करते हैं, इसमें देखते हैं क्या क्या है। तो यह है सैमसंग S10 प्लस का बॉक्स। तो इसका MRP तो लिखा हुआ है इस पर 79,000, मगर ये हमें पड़ेगा कुछ 73,000 रुपीज़ का। और ये हमारे पास आया है प्रिज्म वाइट कलर में। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। तो सबसे पहले हमें दिखता है सैमसंग का S10 प्लस। वाओ, काफ़ी अच्छा फ़ोन है। तो अभी इसको हम ऑन करने के लिए रख देते हैं साइड पे। इतना ही ऑन होगा तो मैं बाकी बताता हूँ आपको इसके साथ क्या क्या आता है। ये आता है फास्ट चार्जिंग का अडेप्टर आता है इसके साथ। और ये OTG है, कन्वर्ट करने के लिए पेन ड्राइव के थ्रू लगा सकते हैं, पेन ड्राइव लगा सकते हैं आप इसमें। और ये दिया है इसमें, तो ये ऑन हो चुका है। तो ये है इसमें इसकी वायर, इसको भी अभी रख देते हैं हम अंदर ही। और ये मिलते हैं हमें काफ़ी अच्छे हेडफोन्स AKG के, काफ़ी अच्छे हेडफोन हैं, प्रीमियम हेडफोन्स हैं ये। तो बस बाकी तो इसमें है, एक चीज़ हो रहा है वो इसमें मगर आपको दिखेगी नहीं, वो आपको इसको पलटाना पड़ेगा। इसमें दिखेगा आपको ये, इसमें है ये माइक्रो SD का वो सिम वगैरह निकालने के लिए आती है पिन। तो इसके अंदर देखते हैं अब क्या है। इसके अंदर मिलता है हमें क्विक स्टार्ट गाइड और वारंटी कार्ड। और ये है सैमसंग का कवर। तो इसको लगाते हैं हम, कवर भी लगा के देखते हैं कैसा है। प्लास्टिक से में फील आ रहा है मेरे को, पता नहीं अब क्या है ये एक्चुअली मटेरियल। तो ये हो गया है फिट। तो इसको अभी बाकी सब कर देते हैं हम साइड में। तो सबसे पहले तो हमें मिलती है ये सैमसंग S10 प्लस की, इसको हम ऑन कर देते हैं। तो ये देखने में कुछ ऐसा दिखेगा सबसे पहले आपको। तो इसके राइट साइड में आपको पावर बटन दिया गया है। तो इसके राइट साइड में आपको दिया है एक छोटा सा पावर बटन, और इसके लेफ्ट साइड में है वॉल्यूम रॉकर्स। और सबसे ऊपर टॉप में मिलेगा आपको सिम ट्रे और एक माइक। और बॉटम में है 3.5 mm का जैक और Type-C पोर्ट का चार्जर, और नीचे है स्पीकर। तो इसकी ये डिस्प्ले है वो है 6.4 इंच की है। तो इसके हमें बेसिकली हमें 5 कैमरे मिलते हैं इसके अंदर, 3 इसके बैक में है और 2 फ्रंट में कैमरे दिए गए हुए हैं इसके। ये इसकी बेसिकली नॉच में नहीं रखा, तो इन्होंने बिल्कुल स्क्रीन में ही दिया हुआ है ये। तो ये हमारे पास 3 कैमरे दिए गए हुए हैं, 12 मेगापिक्सल के हैं। तो इसका अपर्चर है जो वो 1.5 से 2.4 के बीच में है। और एक दूसरा लेंस है जो वो टेलीफोटो लेंस है, वो 12 मेगापिक्सल का है, उसका f है वो 2.4 है। और 2x ऑप्टिकल जूम भी है उसमें। तो जो तीसरा लेंस है वो अल्ट्रा वाइड लेंस है, वो है 16 मेगापिक्सल का, जिसका f है वो 2.2 है। हम काफ़ी अच्छी बात यह है कि हम अब फ्रंट कैमरे से भी 4K वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इसका अभी मैं दिखा देता हूँ आपको ऑन करके कैमरा कुछ ऐसा शो होगा इसका। तो इसमें काफ़ी सारे हमें ऑप्शंस दिए गए हैं, सुपर स्लो मोशन, हाइपर लैप्स का भी हमें इसमें ऑप्शन दिया गया हुआ है। सबसे अच्छी बात मेरे को इसकी ये लगी कि इन्होंने फ्रंट में ही दिया हुआ है, मगर बाकी फ़ोन्स में क्योंकि हमें अंदर जाके ढूंढने पड़ते थे कि कहाँ पे है स्लो मोशन, कहाँ पे वीडियोस वगैरह का है। इसमें काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस दिए गए हैं। तो इसको अभी हम कर देते हैं बंद। तो इसकी जो बैटरी है वो 4100 mAh की बैटरी दी गई है हमारे पास। तो इसमें जो सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें अल्ट्रा
सोनिक फिंगरप्रिंट सेंसर है इसमें, जो कि हमारी रियल स्किन को डिटेक्ट करता है, क्योंकि इसकी पीछे बैक में कोई इसका फिंगरप्रिंट का नहीं है। फिंगरप्रिंट का इसका आगे ही सेंसर दिया गया है, जो कि मैं आपको अभी लगा के दिखा देता हूँ। तो ये हमें ऐसे फिंगरप्रिंट अपना स्कैन करना पड़ेगा इसके ऊपर। ये हो गया पूरा स्कैन, तो इसको करते हैं हम डन। अब इसको अनलॉक करके देते हैं अपना। ये देखो फिंगरप्रिंट का वो आ गया, तो इसको हम दबाते हैं। क्या बात है, काफ़ी अच्छा है और काफ़ी फास्ट है। दोबारा करते हैं एक बार। क्या बात है। तो इसकी हम मैं सेटिंग बता देता हूँ थोड़ी। तो ये है एंड्रॉयड 9 पाई पे चल रहा है अभी। तो जो इसकी स्टोरेज है वो 8 GB तो इसकी रैम है और 128 इसकी स्टोरेज है। तो इसमें मेरे को काफ़ी स्मूथ लगा यार, मतलब काफ़ी अच्छा है ये फ़ोन। तो इसकी सेटिंग्स देख लेते हैं हम कुछ, और इसमें वॉलपेपर्स वगैरह भी दिए हुए हैं काफ़ी, जो कि हम लगा सकते हैं इसके थ्रू। इन्होंने काफ़ी अच्छी चीज़ की है कि एक इन्होंने यहाँ पे ऊपर अपने वॉलपेपर्स में यहाँ पे ब्लैक दे दिया है, ताकि हमें इसका पता ना चले कि यहाँ पे कैमरा लगा हुआ है। तो इसकी थीम्स वगैरह भी हम सेलेक्ट कर सकते हैं इसके थ्रू। तो इसको जब हम ऑन करते हैं, इसके अंदर हमें सैमसंग की कुछ एप्लीकेशन मिल जाती है। वॉइस रिकॉर्डर है, मैसेज फ़ोन है, और ये सैमसंग हेल्थ भी है, जो लोग हेल्थ कॉन्शियस हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी ये ऐप है। और हमें गूगल की ऐप्स मिल जाती हैं, जो प्री लोडेड ऐप्स होती हैं, मैप्स होते हैं, गूगल क्रोम, यूट्यूब वगैरह मिल जाता है। और इसमें एक गेम लॉन्चर भी मिल जाता है, जो कि आजकल आप पबजी बहुत खेलते होगे सब, तो उसके लिए काफ़ी अच्छा है। बीच में कोई डिस्टर्ब वगैरह ना करे, इसमें सारी सेटिंग कर सकते हैं आप। तो इसकी मैं अभी आपको साउंड टेस्ट करवा देता हूँ थोड़ी। काफ़ी अच्छी साउंड है इसकी, पूरा 3D फील आता है हमें, कि पता नहीं चल रहा कि आवाज़ यहाँ से आ रही है, यहाँ से आ रही है। मतलब काफ़ी बैलेंस साउंड है इसकी। पंची बेस है इसका, मेरे को मतलब बैक में इसके फील हो रही है मेरे को साउंड काफ़ी अच्छी। मेरे को इसकी मतलब बेस्ट थिंग मेरे को साउंड ही लगी। क्या बात है। तो ये था इसका साउंड टेस्ट। और एक इसमें वायरलेस पावर शेयरिंग का ऑप्शन भी है, जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास वायरलेस ईयरबड्स वगैरह हैं, तो इसके बैक में टच करके उसके थ्रू आप इसको चार्ज भी कर सकते हैं। तो ये था हमारे पास अभी के लिए सैमसंग S10 प्लस। आई थिंक मेरे पास इंडिया में शायद पहला ही आया मेरे पास। तो अगर आपको ये ऑर्डर करना है, तो आपको नीचे मैं लिंक में फ़ोन नंबर्स डाल दूंगा, जिसके थ्रू आप ऑर्डर कर सकते हैं ये। मगर आपको अवेलेबल होगा ये 8 मार्च में। तो थैंक यू फ्रेंड्स।